आपका सवाल है, विश्व का कौन सा ऐसा पक्षी है जो बाघ की तरह बोलता है? ए तितर, बी ग्विर्टन पक्षी, सी गया पक्षी, डी नीलकंठ। आपका सही जवाब है बी ग्विर्टन पक्षी। आपका अगला सवाल है, कौन सा पक्षी है जो बच्चे पैदा कर दूध पिलाता है? ए बाज, बी कौवा, सी बगुला, डी चमगादड़। आपका सही जवाब है डी चमगादड़।